तो देखिए, सबसे पहले मैं आपसे माफ़ी माँगता हूँ कि मैंने वीडियो चैनल पे इतनी लेट डाली। इसके लिए बहुत ज़्यादा मुझे मतलब बुरा लग रहा है कि मैंने इतनी वीडियो लेट डाली। तो देखिए, जो है मैं अभी आपको बताऊँ कि इस वीडियो में क्या-क्या बताऊँगा मैं आपको। नंबर 1 तो इसमें जो कमेंट रही लोगों की, जो कमेंट आई कि मैं मतलब कौन-सा कीबोर्ड लें, यही लें या कैसियो डबल 8 लें या कुछ और कैसियो का लें। तो देखिए, सबसे पहले मैं उनको ये जवाब देना चाहता हूँ, अगर आप कैसियो का ही लेना चाहते हैं, तो आपको इसमें कई फंक्शन हैं जो आपको बिल्कुल नहीं मिलेंगे। आपको ये छोटे-छोटे लिखे दिख रहे हैं, ये सभी इसमें जो है बहुत ज़्यादा ही एडवांस फीचर हैं इसके, जो इस रेंज में आ रहे हैं। समझ लो, मुझे ये कीबोर्ड पूरा प्राइस पड़ा इसका ₹4290 में, मुझे मतलब अमेज़न पे पड़ा। अगर आप ऑफ़लाइन मार्केट से खरीदेंगे तो हो सकता है आपको सस्ता मिल जाए, 3500 का मिल जाए, 3800 का, या इससे भी सस्ता, या हो सकता है इससे ज़्यादा ही मिल जाए। तो ऐसा समझ सकते हैं आप 42-4300 में मिल जाएगा। अगर आप कैसियो खरीदेंगे तो आपको बिल्कुल ही इसमें देखो एक तो मतलब ऑक्टेव अप और डाउन वाला सिस्टम नहीं मिलेगा, और आपको सस्टेन वगैरह, ट्रांसपोज़, ट्यूनिंग, मेट्रोनोम वगैरह ये कुछ नहीं मिलेंगी। आपको मैं पिछली वीडियो में बता चुका हूँ, और वैसे अब दोबारा बता रहा हूँ क्योंकि ये जो कमेंटें आई हैं, जल्दी ही आई हुई कमेंटें हैं, 1-2 महीने के अंदर या 1 हफ्ते के अंदर भी कमेंटें आई हैं। तो देखिए, जिनका बजट है वो तो भाई 100% इसे ही खरीदें और स्पीकर पे लगा कर के चलाएँ, तो बहुत ही बढ़िया परफ़ॉर्मेंस रहती है इसकी। और मैं लास्ट में इसके मतलब जो है कीबोर्ड, मुझे ख़ैर ज़्यादा बजाना तो नहीं आता है, थोड़ी बहुत ट्यून बजा के दिखा दूँगा आपको कि कैसी-कैसी ट्यून इसकी बजती है। बाकी मैं रिव्यू इसका पूरा दे चुका हूँ अपनी पिछली वीडियो में भी। जिनके पास बजट नहीं है वो क्या करें? उनका भी मन करता है जैसे सीखने का, और बजट नहीं है एकदम, ऐसा तो है नहीं कि ₹5000 पेड़ भोग रहे हैं और बंदा खरीद ले एकदम, इतना आसान भी नहीं है। तो उनके लिए जो मैंने अपनी जीवन में अप्लाई किया नियम वो बता रहा हूँ। तो सबसे पहले आपके पास स्मार्टफ़ोन होगा जिसमें आप देख रहे हैं, देखो इसमें आपको ये ऐप डाउनलोड करनी है। ये देखो, कोई देखो प्रमोशन वीडियो नहीं है ये, बाकी ये हारमोनियम ये वाला है। ये आपको डाउनलोड करना है इसमें सबसे पहले। डाउनलोड करने के बाद में आपको यहाँ आके देखो, इसमें इसमें सारेगामापाधा बजाने में और इसमें सारेगामापाधा निसा बजाने में कुछ भी अंतर नहीं है। अंतर है तो सिर्फ़ मतलब थोड़ा बहुत आवाज़ का अंतर आएगा। जैसे मान लीजिए, जो चीज़ इस पे बजाऊँगा कीबोर्ड पे, वही फ़ोन में बजा के दिखाऊँगा आपको अभी। देखो। तो दिख नहीं रही होगी, हो सकता है आवाज़ भी कम आ रही हो आपको। अब मैं नज़दीक कर देता हूँ थोड़ा-सा, ध्यान से सुनो आप ध्यान से आवाज़। देखो, इस पे आप मोबाइल पे बजाना सीखेंगे तो आपको क्या-क्या समस्या का सामना करना पड़ेगा। पहली बात तो इसकी जो डिस्प्ले है वो बिल्कुल एक जैसी है देखो। ये जो बटन और ये जो बटन दोनों एक ही लाइन में आ रहे हैं। इस पे आप जब इससे हाथ नीचे रखोगे, जैसे यहाँ पे है, इसका ये थोड़ा-सा ऊँचा है, ये ऊपर है, ये थोड़ा नीचे है। तो जब आप रियल वाला कीबोर्ड बजाओगे या रियल हारमोनियम बजाओगे, तो उसमें आपको ये समस्या आएगी कि यहाँ तो आपका हाथ बहुत बढ़िया चलेगा। अब मैं बता रहा हूँ, सबसे पहले आप सारेगामा बजाना सीखें, कुछ और ट्यूटोरियल यूट्यूब पे देखें, उनसे आप बजाना सीखें। क्योंकि शुरू के मैंने लगभग 2-4 महीने, 6-7 महीने इसी से फ़ोन के ज़रिए ही मैंने सारेगामा सीखा था। उसके बाद कीबोर्ड खरीदा, फिर अब थोड़ा बहुत मतलब कीबोर्ड तो मैं बजा लेता हूँ थोड़ा बहुत, लेकिन जो है हारमोनियम पे थोड़ा हाथ फँसता है मेरा। क्यों? क्योंकि उसका बटन थोड़ा चौड़ा-चौड़ा सा होता है, इस चक्कर से। मैंने क्योंकि हारमोनियम पे ज़्यादा प्रयास अभी मतलब बजाने का रियाज़ नहीं किया है, और मतलब कीबोर्ड पे ही करता हूँ, तो इस पे मेरा हाथ मक्खन की तरह चलता है। लेकिन हारमोनियम पे हाथ फँसता है। तो उसी तरह आप अभी सीखना है आपको, और ₹5000 आपके पास नहीं है, या आप बिगिनर हैं, तो आप सबसे बढ़िया तरीका आपको फ़ोन पे ही सीखें। बिल्कुल कुछ खर्चा नहीं है, 8-10 हज़ार का फ़ोन आपके पास है ही, इसमें सीखें, बहुत बढ़िया रहेगा। इसमें आप चाहे तो हारमोनियम से सीखें, या आपके पास ऐसी कितनी सारी ऐप हैं। एक तो ये वॉक बैंड है, मुझे बहुत अच्छा लगता है ये ऐप भी, मैंने इससे भी सीखा देखो। इसका भी परफ़ॉर्मेंस बहुत अच्छा लगा मुझे। देखो, बस तो इस पे भी आता है, लेकिन बस यही है कि आपको सीखना पड़ेगा, उसके बाद आप बजाना सीख पाएँगे। तो बस यही चीज़ें हैं। अगर आपके पास, दोबारा वही मैं बात रिपीट करना चाहता हूँ, अगर आपके पास बजट है तो आप ले सकते हैं हारमोनियम, या
ये कीबोर्ड अगर नहीं है तो सीधा सीधा आपका फ़ोन जिंदाबाद। और हाँ, आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, जो जिस चीज़ के लिए मैंने वीडियो बनाई थी वो तो मैंने बताया ही नहीं। ये देखो, सबसे पहले आप पहले ये वीडियो देखो। SS30 कीबोर्ड है, इसका जो है इसे लाए हुए ज़्यादा से ज़्यादा 2 महीने हुए हैं। ये देखो बटन मारना बंद कर दिया, कम चल रहा है ये। इसको ठीक करने के लिए बाकी सब चल रहे हैं, लेकिन ये नहीं चल रहा है। इसे खोलेंगे फिर देखेंगे इसमें क्या दिक्कत है। चलो बंद करो वीडियो यहाँ पे। अगर आपको थोड़ी बहुत टेक्निकल नॉलेज है तो आप बहुत ही आराम से इसे खोल करके साफ़ करके दोबारा बंद कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको बिल्कुल ही थोड़ी सी भी जीरो नॉलेज है, इसके बारे में खोल नहीं सकते, तो आप नज़दीकी दुकान पे जाइए जहाँ फ़ोन रिपेयर होता है। वो अपने आप इसे खोल कर, केवल कुछ नहीं करना है इसमें, सिर्फ एक ब्रश लेगा, ब्रश से इसके जो बटन है यहाँ पे कीज़ लगी हुई हैं, इन कीज़ के नीचे जो है डस्ट बहुत ज़्यादा छा गई थी। इसलिए इसकी मतलब जो सप्लाई थी वो हो सकता है पूरी ना आ रही हो, इस चक्कर से वो बटन चलना बंद हो गया था। तो मैंने खुद ही अपने आप ही खोल करके इसे जो था थोड़ा बहुत झाड़ पोंछ करके चलाया और चल गया। बस यही है, आप इसे संभाल के रखो। बाकी तो पूरी वीडियो एंजॉय करो, लाइक करो, बस यही कहना चाहेंगे। धन्यवाद। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे कि हमें कीबोर्ड किस तरह से रखना चाहिए, इसकी हिफाज़त कैसे करनी चाहिए। इसका ये वाला बटन है ये अभी तो बिल्कुल ठीक चल रहा है। इसका ये बटन इसका ख़राब हो गया था। कारण ये था, मैं जब नया-नया कीबोर्ड आया था तो मैं इसे बहुत ज़्यादा बढ़िया करके रखता था केयर के साथ में। फिर जब ये थोड़ा-सा पुराना हुआ, 1-2 महीने हुए मेरे पास आए, फिर मैं इसे ऐसा ही रखा छोड़ देता था। तो इसमें धूल चली गई। इस चक्कर से इसका ये वाला जो की था, ये वाली की थी काम करना बंद कर दी थी इस की ने। तो मैंने खुद खोल के इसे इसकी साफ-सफाई की, तो अंदर मकड़ियों का जाला था और बहुत ज़्यादा धूल-मिट्टी भर गई थी। तो आपने वीडियो में देखा ही होगा। तो आपसे बस यही कहना चाहूँगा कि इसे ढक कर के कपड़े में बढ़िया तरह हिफ़ाज़त से रखें, ताकि ये कीबोर्ड जो है इसमें डस्ट ना जाए, ताकि ये ख़राब हो जाए। चलो अब मैं आपको इसकी ट्यून सुनाता हूँ। तो बस यूट्यूब से भी मैं यही कहना चाहूँगा कि भैया वीडियो को मेरी जो है वायरल कर दो। सभी लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। ध्यान रखूँगा आगे से कंटेंट टाइम से आता रहेगा। धन्यवाद।